से कम 15 मन का तो होगा जानवर। अनिल भाई 15 मन तक का तो होगा ही जानवर। 15 से 18 मन है, यकीन नहीं गया। बहुत ही ज़्यादा लेंथ है इसकी। बहुत ज़बरदस्त जानवर है यहाँ भाई। बहुत बड़े जानवर खड़े किए हैं। बहुत रश है यहाँ। आप देख रहे हैं कि 14 अगस्त की खुशी में मिली नगमे भी बज रहे हैं। इसको दिखाते हैं। कैसा लुक आ रहा है। ये जावेद भाई हमने देखा था या नहीं देखा था? पूछ लिया। अच्छा वो दूसरा था। नहीं ये दूसरा है। आजल भाई आगे चलते हैं। ये भी अच्छा खासा बड़ा फार्म लग रहा है और यहाँ पे बहुत अच्छे जानवर लगे हैं। ये देख सकते हैं आप, ये चोलिस्तानी नस्ल लग रही है। आगे चलते हैं हम। ये बहुत सारी फैमिलीज भी आई हुई हैं यहाँ पे।